नमस्कार दोस्तों। आज हमारे पास सोनी के एलईडी 40 इंच गया था। इसमें क्या हो रहा था कि साउंड कभी आती थी कभी नहीं आती थी। इस कंडीशन में हमने साउंड आईसी भी ख़राब नहीं थी, नहीं तो स्पीकर ही ख़राब था, और रिमोट से भी देख लिया, फंक्शन में कुछ नहीं था। इससे क्या था कि इस आईसी पे तो सिग्नल आता था उधर से, लेकिन यहाँ से ये चार रेजिस्टेंस लगी हैं 35 ओम की। इसमें तो एक रेजिस्टेंस ओपन हो जाती थी, ओपन क्या ज़्यादा वैल्यू हो जाती थी। 35 ओम है, 50 हो जाती थी, 60 70 100 ओम तक पहुंच जाती थी। हमने इस पर क्या किया, या तो आप इसको चेंज कर सकते हो, चारों जो लगी है, या तो आप जंपर भी लगा सकते हो, चल जाएगा जंपर लगाने के बाद। हमने क्या किया, जंपर लगा दिया है और सेट ओके हो गया है।